ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਨਿਊਜ਼ ਫੋਰ ਯੂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਤਮਾਮ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ ਮੈਂ ਹਾਂ ਭਾਵਨਾ ਵੈਲ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਕੋਵਿਡ-19 ਮਹਾਮਾਰੀ ਕਰਕੇ ਬੰਦ ਹੋਏ ਸਕੂਲ ਅਤੇ ਕਾਲਜਾਂ ਬਾਰੇ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ ਮਹਾਮਾਰੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਭਾਵ ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਤੇ ਕਿਹੜੇ-ਕਿਹੜੇ ਚੁਣੌਤੀਆਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਨਾ ਪੈ ਰਿਹਾ ਤੇ ਇਸ ਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਜਲੰਧਰ ਮੇਅਰਚੰਦ ਪੋਲੀਟੈਕਨੀਕਲ ਕਾਲਜ ਦੇ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਡਾਕਟਰ ਜਗਰੂਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਰ ਸਾਡਾ ਨਿਊਜ਼ ਫੋਰ ਯੂ ਚੈਨਲ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ-ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ ਸਰ ਮੈਂ ਕੁਐਸਚਨ ਸਟਾਰਟ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਚਾਹਾਂਗੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਕਾਲਜ ਬਾਰੇ ਦੱਸੋ ਤੇ ਉਹਦੀ ਉਪਲਬਧੀਆਂ ਬਾਰੇ ਦੱਸੋ ਮੇਅਰਚੰਦ ਪੋਲੀਟੈਕਨਿਕ ਕਾਲਜ ਉੱਤਰ ਭਾਰਤ ਦੀ ਇੱਕ ਮਾਣਮੱਤੀ ਸੰਸਥਾ ਹੈ ਜਿਸ ਦੀ ਸਥਾਪਨਾ 1954 ਵਿੱਚ DAV ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਨਵੀਂ ਦਿੱਲੀ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੀ ਗਈ ਇਸ ਦਾ ਮਕਸਦ ਸੀ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਕਨੀਕੀ ਸਿੱਖਿਆ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰਕੇ ਉੱਚ ਕੋਟੀ ਦਾ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਬਣਾਇਆ ਜਾਵੇ ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਵੇਲੇ ਇੱਕ ਜਾਂ ਦੋ ਹੀ ਕਾਲਜ ਸਨ ਉੱਤਰ ਭਾਰਤ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਤਕਨੀਕੀ ਸਿੱਖਿਆ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ ਇਸ ਵੇਲੇ ਕਾਲਜ ਵਿੱਚ 1500 ਦੇ ਕਰੀਬ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਸਿਵਲ ਹੈ ਇਲੈਕਟ੍ਰੀਕਲ ਬ੍ਰਾਂਚ ਹੈ ਮਕੈਨੀਕਲ ਹੈ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਿਕਸ ਹੈ ਕੰਪਿਊਟਰ ਹੈ ਆਟੋਮੋਬਾਈਲ ਹੈ ਫਾਰਮੇਸੀ ਹੈ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਮਕਸਦ ਹੈ ਕਿ ਬੱਚੇ ਸਾਡੇ ਉੱਚ ਕੋਟੀ ਦੇ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਬਣਨ ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਅੱਛੇ ਇਨਸਾਨ ਵੀ ਬਣਨ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਵਾਲੀ ਫੈਸਿਲਿਟੀ ਸਾਡੀ ਫੈਸਿਲਿਟੀ ਸਨ ਇੱਥੇ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਫੈਕਲਟੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਹੀ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਹੈ ਰਿਚ ਹੈ ਫੈਕਲਟੀ ਔਰ ਉਹ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਾਡਾ ਜ਼ੋਰ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ 'ਤੇ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਇਸ ਕਾਲਜ ਨੂੰ 2017 ਵਿੱਚ ਉੱਤਰ ਭਾਰਤ ਦੇ ਸਰਵੋਤਮ ਪੋਲੀਟੈਕਨਿਕ ਦਾ ਅਵਾਰਡ ਵੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਇਆ ਔਰ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਉੱਤਰ ਭਾਰਤ ਦੀ ਇੱਕੋ ਇੱਕ ਸੰਸਥਾ ਹੈ ਜਿਸ ਨੂੰ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਕਾਊਂਸਲ ਵੱਲੋਂ ਇਸ ਦੀ ਚੋਣ ਕੀਤੀ ਗਈ ਔਰ ਸਾਨੂੰ ਹੈਕਨੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਕਾਲਜ ਲੰਡਨ ਦੇ ਨਾਲ 2 ਸਾਲ ਦਾ ਕਰਾਰ ਹੋਇਆ ਉੱਥੋਂ ਦੀ ਟੀਮਸ ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਈਆਂ ਅਤੇ ਉਹ ਸਾਡੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਨੂੰ ਸਟਾਫ ਨੂੰ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਦਿੱਤੀ ਅਤੇ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਟੀਮ ਵੀ ਲੰਡਨ ਗਈ ਤਾਂ ਕਿ ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਆਦਾਨ ਪ੍ਰਦਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੋਰ ਫੈਸਿਲਿਟੀਜ਼ ਅੱਛੀਆਂ ਹੋਣ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਥਰੂ ਪੋਲੀਟੈਕਨਿਕ ਸਕੀਮ ਚੱਲਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ MHRD ਗੌਰਮੈਂਟ ਵੱਲੋਂ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕਾਲਜ ਨੂੰ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਕਾਲਜ ਦਾ ਦਰਜਾ ਵੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੈ ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਫੈਕਲਟੀ ਹੈ ਉਹ ਬਹੁਤ ਮਿਹਨਤ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਲਾਇਬ੍ਰੇਰੀ ਹੈ ਉਸ ਵਿੱਚ ਕੋਈ 50,000 ਦੇ ਕਿਤਾਬਾਂ ਹਨ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤਕਨੀਕੀ ਪੁਸਤਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮਹਾਨ ਪੁਰਖਾਂ ਦੀਆਂ ਜੀਵਨੀਆਂ ਹਨ ਉਹ ਵੀ ਰੱਖੀਆਂ ਹਨ ਤਾਂ ਕਿ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕੋਈ ਅੱਛਾ ਇਨਸਾਨ ਬਣੇ ਤਾਂ ਉਸਨੂੰ ਤਕਨੀਕੀ ਸਿੱਖਿਆ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਸੱਭਿਆਚਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਵਿਰਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਨਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਉਸ ਲਈ ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੇ ਅਸੀਂ ਮੌਜੂਦਾ ਹਾਲਾਤ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਮਹਾਮਾਰੀ ਦਾ ਦੌਰ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਉਸ ਵਿੱਚ ਮਤਲਬ ਉਹਨੂੰ ਵੇਖਦੇ ਹੋਏ ਕਿ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਸਿਸਟਮ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦਾ ਹਾਲਤ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜਾ ਸਿਸਟਮ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਨੋਵਲ ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਜਦੋਂ ਆਇਆ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਇਹ ਉਮੀਦ ਨਹੀਂ ਸੀ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੋਕਡਾਊਨ ਹੋਏਗਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਤਰਥੱਲੀ ਮੱਚ ਜਾਏਗੀ ਸਾਰੇ ਵਿਸ਼ਵ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖੋ ਔਰ ਅਜੇ ਤੱਕ ਵੀ ਸਕੂਲ ਕਾਲਜ ਬੰਦ ਹਨ ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਸੋਚਣ ਲੱਗੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਬੜੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਸੀ ਬੱਚੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਸੀ ਹੋਏਗਾ ਕੀ ਤਾਂ ਉਸ ਵੇਲੇ ਜਿਹੜੇ ਅੱਛੇ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟ ਸੀ ਜਿਹੜੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਔਨਲਾਈਨ ਸਿਸਟਮ ਜਿਹੜੀ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦਾ ਸਟਾਰਟ ਹੋਇਆ ਭਾਵੇਂ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਬੱਚੇ ਵੀ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਫੈਕਲਟੀ ਵੀ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਸਾਨੂੰ ਹੁਣ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਰਸਤਾ ਮਿਲ ਗਿਆ ਅਸੀਂ ਔਨਲਾਈਨ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ 13 ਮਾਰਚ ਤੋਂ ਸਾਡੇ ਕਾਲਜ ਨੇ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੀ ਸੀ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਸਾਡੀ ਫੈਕਲਟੀ ਨੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਚਾਹੇ ਜ਼ੂਮ ਐਪ ਸੀ ਚਾਹੇ ਮਾਈਕਰੋਸੋਫਟ ਸੋਫਟਵੇਅਰ ਸੀ ਚਾਹੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਦੂਸਰੇ ਸਿਸਕੋ ਵੈਬੈਕਸ ਹੈ ਜਾਂ ਅਪਲੋਡ ਕਰਕੇ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਬਣਾ ਬਣਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੇ ਭਾਵੇਂ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕਾਫੀ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਆਈਆਂ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਵਿੱਚ ਪਰ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਸੀ ਹੁਣ ਬਹੁਤ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫੋਲੋ ਕਰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਫੀਡਬੈਕ ਲਏਗੀ ਪ੍ਰੋਪਰ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦੇ ਸਕੀਏ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦਾ ਸਮਾਂ ਹੈ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਵੀ ਅਗਸਤ ਵਿੱਚ ਸਟਾਰਟ ਹੋਣਗੀਆਂ ਸਪਟੰਬਰ ਸਟਾਰਟ ਹੋਣਗੀਆਂ ਔਨਲਾਈਨ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਨੂੰ ਸਮਝਣਾ ਸਾਰਿਆਂ ਲਈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਇੱਕ ਪਾਰਟ ਬਣ ਗਿਆ ਸਾਡਾ ਔਰ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਮੀਟਿੰਗ ਕੀਤੀ ਆਪਣੇ ਹੈਡਸ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਵੀ ਅਗਲੇ ਸੈਸ਼ਨ 'ਚ ਇਸ ਤੋਂ ਹੋਰ ਵਧੀਆ ਢੰਗ ਨਾਲ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲਸ ਅਸੀਂ ਕਰਵਾਈਏ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਪਲੋਡ ਕਰੀਏ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਦਈਏ ਕਿਉਂਕਿ ਪੋਲੀਟੈਕਨਿਕ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲਸ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਅਸੀਂ ਥਿਊਰੀ ਤਾਂ ਕਰਵਾ ਦਿੰਦੇ ਔਨਲਾਈਨ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਵਿੱਚ ਪਿੱਛੇ ਰਹਿ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਇਸ ਦਾ ਹੱਲ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਪੂਰੀ ਪਲੈਨਿੰਗ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਅਗਲੀ ਵਾਰ ਉਹਨੂੰ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਵੀ ਅਸੀਂ ਔਨਲਾਈਨ ਵੀ ਕਰਵਾ ਸਕੀਏ ਤਾਂ ਫਿਜ਼ੀਕਲੀ ਵੀ ਡਿਸਟੈਂਸਿੰਗ ਰੱਖ ਕੇ ਅਸੀਂ ਕੁਝ ਬੱਚੇ ਬੁਲਾ ਕੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਵੀ ਕੰਮ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸਰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਔਨਲਾਈਨ ਜਿਹੜੀ ਕਲਾਸਿਸ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਪਰ ਇੰਟਰੈਕਸ਼ਨ ਹੋ ਪਾ ਰਿਹਾ ਸਟੂਡੈਂਟ ਅਤੇ ਟੀਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖੋ ਜੋ ਫੀਡਬੈਕ ਲਿਆ ਉਹਦੇ 'ਚ ਕੁਝ ਬੱਚੇ ਸਾਡੇ ਜ਼ਰੂਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਜਿੱਥੇ ਕੋਈ ਨੈੱਟਵਰਕ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਸਮਾਰਟਫੋਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਲੈਪਟਾਪ ਨਹੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਕੋਲ ਕਈ ਵਾਰੀ ਪਰਿਵਾਰ ਕੋਲ ਇੱਕੋ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਅਤੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਵੀ ਬਿਜ਼ੀ ਹੁੰਦੇ ਆ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਜ਼ਰੂਰ ਆਈਆਂ
लेकिन स्टार्ट विच असीं की करते हैं, छे छे बच्चों के ग्रुप्स बनाए हुए ताकि अगर एक बच्चा नहीं कर सकता वो आपस गलबात करके उन्होंने तो फीडबैक ले सकते हैं, नोट्स ले सकते हैं, और ये छे बच्चे जिहड़े है ये हैड्स के नाल ते टीचर्स के नाल भी लिंक होंगे, ताकि असीं एक यह पार्ट भी रखे कि अगर बच्चे कुछ रह जाए, असीं जो बच्चों असीं पेरेंट्स ना भी गलबात की है, मैं हैड्स ना रेगूलर टच में रहा कि बच्चों की कमियां कितने दूर की जा सकती, तो जिथे जिथे भी असी कोशिश साड़ी असी कोशिश की है कि बच्चों ये प्रोवाइड की जाए, भावें जो फिजिकल एजुकेशन होंगी है उसका बदल इमीडिएटली नहीं हो सकता, यह सच है कि फिजिकल एजुकेशन बहुत वो ज़्यादा, क्योंकि वो असी देख लें जो वीक बच्चे है जो कमजोर बच्चे है उसका टीचर प्रॉपर राबता रखता है, उन्हें दो बारी तीन बारी वो जाना पैंदा, जो असी ऑनलाइन एजुकेशन करते हैं तो सानू सारे बच्चों बराबर ही समा देना पैंदा है, तो ये मुश्किल जरूर आई हैं, लेकिन इन्हों मुश्किलों का असी हल जिहड़ा वो इस तरह कर सकते हैं कि ये कमियां लभ के जिहड़ियां चीज़ां इसनूं होर सुधर करिए, पेरेंट्स ते विद्यार्थी भी तैयार होण ताकि ऑनलाइन एजुकेशन एक ऐसा पार्ट बढ़ जाए एजुकेशन सिस्टम का जिहदे नाल आपां इहनूं इहनूं इस तों बिना नहीं चल सकते, हूँ इस समय के नाल इसनूं एक मजबूत पक्क दे नाल सानूं इह चलना पएगा। की लगता है कि जिहड़ी ऑनलाइन क्लासिज है सही है, जो मतलब इन्होंने फैसला लिता सही है? देखो इहदा अल्टरनेटिव की है, मैं तो एक सवाल पुछदा जे असीं ऑनलाइन एजुकेशन नहीं करते तो की अल्टरनेटिव है? अजे तक स्कूल्स बारे सैकंड फेज जो आप अनलॉक गल करते हैं, जो प्रधानमंत्री जी ने कहा सैकंड फेज डिसाइड करांगे भी स्कूल कॉलेजेस के बारे की फैसला होना, ये तीन महीने के गैप में अगर बच्चों असं छड़ देंगे भी सैल्फ स्टडी करो तो बच्चे बहुत पिछे चले जाने से, विदेशों में पहला भी ऑनलाइन एजुकेशन होंगी सी, मैं याद है कुछ प्रॉब्लम बेस्ड लर्निंग तैयारी करवाते हैं वो बच्चे ऑनलाइन एजुकेशन, ऑनलाइन एजुकेशन का कितना फायदा है कि छुट्टी वाले दिन भी क्लास लग सकती है, कोई बच्चा बीमार है जो कोई प्रॉब्लम है वो तभी बैठा आराम ना रजाई में बैठ के या चादर में बैठ के वो अटेंड कर सकता है, अगर बच्चा कितने कुछ होर कि गया होया कितने होर जगह बैठा है बच्चा वो भी उत्थे काम कर सकता है, तो इस एक्सैप्ट करना पेगा। हुण मैं समझदा कि जदों ये अगस्त में या सपटेंबर क्लासा लगनगियां उत्थे भी सानू असी सारे बच्चों एक साथ ही बुला सकते, असी उत्थे कोई ऑड ईवन रोल नंबर बुलाना पेगा या असी स्प्लिट करनी पेगी क्लास भी किस तरह बच्चे कुछ बच्चे एक दिन आन कुछ बच्चे एक दिन आन, वो इस ऑनलाइन नू एक एक पार्ट साडा एजुकेशन का बन गया, इस नू हुण इस तों स्प्लिट हाँ इहदे च इह है भी होर मजबूत कीता सकदा साडा नैटवर्क इहो जिहा होवे कि बच्चों प्रॉब्लम ना आवे, सारे बच्चों को सरकार हैल्प करे फैसिलिटीज, क्योंकि जिस तरह पंजाब सरकार ने पहले के स्मार्टफोन देने हुण एकदम लोड हो गई है, उस जिहड़ी मंग दी सी स्मार्ट बच्चे स्मार्टफोन दिते हन हुण इस बच्चों पढ़ने वाले बच्चों नू स्मार्टफोन चाहिए है, हुण इह एक लग्जरी नहीं है हुण नीड बन गई नसैसिटी बन गई, क्योंकि एजुकेशन सीखनी है तो यह साडे कोल बहुत जरूरी है, तो मैं समझदा कि ऑनलाइन एजुकेशन जिहड़ी है इह दा एक बन गया भावें अजे बदल नहीं बन सकिया पर सानू इस तों बिना गुजारा नहीं है कोई। सर ऑनलाइन स्टडी दे नाल नाल होर कड़ी एक्टिविटीज करवाई जा रही है, कल्चर एक्टिविटी हो रही है नाल नाल? हाँ जी, मैं दसदा कि सब तो पहला जरूरी सी सारे बच्चों नू वो जानकारी देनी, जो शुरुआत असी क्लासा लगाते ऑनलाइन क्लासा उहदे विच असी एक अद्धी क्लास लगती उन बच्चों अवेयर करने वास्ते, जिस तरह भी बच्चों ने मास्क पहनने ने, बच्चों ने सोशल डिस्टेंसिंग रखनी है, अपने हैंड्स वाश करने 20 सैकेंड्स, इस तरह दी वीडियोज़ बना बना के असी बच्चों को भेजियां बच्चों को दस्या ताकि बहुत जरूरी सी। फिर साडी जिहड़ा CDP सैल है कम्यूनिटी डेवलपमेंट थ्रू पॉलीटेक्निक, उस ते साडे जिहड़े कटिंग एंड टेलरिंग दे कोर्स चलते सी उन्हां बच्चों नू असी कहा भी असी मास्क बनाओ ताकि असी पिंडां विच असी जिहड़े बच्चे है या जिहड़े उत्थों दे लोग है उन्हां नू मास्क दे सकीए, साडे इन्हां बच्चों ने 6500 मास्क बनाए और 6500 बच्चे उन डिस्ट्रीब्यूट करके आए मास्क जाके, उसके बावजूद फिर असी जिहड़े साडे दिहाड़ीदार इंपलॉई सी उन्हां नू असी फ्री राशन दित्ता, फिर असी बार बार इन्हां दे पेरेंट्स दी फीडबैक लैंदे कि बच्चे की मुश्किल आ रही है, क्योंकि ये बहुत जरूरी है जब तक बच्चों को असं अवेयर नहीं कर सकते COVID-19 पर। फिर साढ़े को उन्नत भारत अभियान चला रहे हैं असं, साढ़े को दो पिंड हैं कपूरथला डिस्ट्रिक्ट ढिलवां के लागे, एक है मांगेवाल एक संघराय, वो पिंड असी अडोप्ट किए हुए, उस पिंड दे विच असी की असी कैंप भी लगाया, साढ़े बच्चे उत्थे गए उन्हां बच्चों ने मास्क भी उन्होंने वंडे, उन्होंने इन्हां बारे जानकारी दित्ती भी किस तरह असी COVID-19 तो बच सकते हैं, की इम्यूनिटी स्ट्रोंग करने वास्ते की कर सकते हैं। इस तरह साढ़े जिहड़े NCC कैडेट से उन्होंने डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की मदद की, उन्होंने वो लोगों को सोशल डिस्टेंस जिस तरह लाइना लगा के देनी भी किन्ने किन्ने डिस्टेंस से खड़े हो सकते, वो बच्चे साढ़े उत्थे काम किए, इस तरह की असी हेल्प की है और बच्चों के असी क्विज कॉन्टेस्ट कराया,
क्योंकि साडे बच्चे टेक्निकल एजुकेशन असीं बस डांस कंपीटिशन वगैरह नहीं कराए लेकिन असीं क्विज कंटेस्ट कराए होर उन्होंने बच्चों को असीं सर्टिफिकेट दिते जिहड़ा बच्चों ने पार्टिसिपेट किया कोई ऑनलाइन कोर्स करवाए साडी फैकल्टी ने भी ऑनलाइन कोर्स किए ताकि फैकल्टी नूं जागरूक होना बहुत जरूरी है जे साडी फैकल्टी नहीं तैयार होएगी तो स्टूडेंट नहीं तैयार होणगे सो इस तरह के असीं एक्टिविटीज़ कीतियां सर जे असीं बदलाव की गल करिए कि कि जो चेंजिस वो लाजमी तौर पर होने चाहिए देखो लाजमी तौर से जी बदलाव है पहला तो सानू समझना पड़ेगा कि कोविड 19 छेती किते जान वाला नहीं है ये रहेगा किसी रूप में भी रहे सानू तैयार होना पड़ेगा भी जी टीचर्स नू भी स्टूडेंट्स नू भी लोगों नू भी जिस तरह मास्क है मास्क हमेशा साढ़े कोल होवे छोटा सैनिटाइजर साढ़े कोल होवे ठीक है और जिस तरह अभी तो देखा होंगे अभी थर्मल तुम आए हो थर्मल स्क्रीनिंग की है जो हम साढ़े जो बच्चे आ गए तो अभी मेन गेट से रखा ताकि बच्चे थर्मल स्क्रीनिंग करके आन कुछ पेरेंट्स को भी अवेयर होना चाहिए भाई जिस तरह अपनी खाण पीन दीज़ा साडा सिस्टम है असं हैल्थ को अच्छा रखिए यह बहुत जरूरी है हम मैं समझता कि एक सबजैक्ट वो एक जिनी हैगी है फिजिकल एजुकेशन बहुत जरूरी होना चाहिए एक पार्ट बनना चाहिए फिजिकल एजुकेशन जिस तरह बच्चे अपने आप को किस तरह फिट रख एक पार्ट होने जरूरी हो गया क्योंकि मैं समझता कि जिते जे बच्चे फिट है जेडे लोग हैल्थ अच्छी है उत्थे कोरोना वायरस होने के बावजूद भी कोरोना हार गया क्योंकि इम्यूनिटी अगर स्ट्रोंग है तो कोरोना कुछ नहीं कर सकता ये आम वायरस वगू वायरस है लेकिन जेडे लोग पेशेंट्स ने जेडे बजुर्ग ने उन्होंने मुश्किल आ जाती है सो सानू जागरूकता एक बहुत जरूरी है अवेयरनैस कैंपेन चलानी चाहिए बच्चों क्योंकि पढ़ाना तो बाद की गल है जो बच्चा तंदुरुस्त ही नहीं है तो इस हालात पढ़ नहीं सकेगा सो साडा एक एजुकेशन बदलाव च यह बहुत वड्डा है कि फिजिकल एजुकेशन कितें भी है बहुत जरूरी हो गया हैल्थ हाइजीन सैनिटेशन एक पार्ट बन गया जिहड़ा एक सिलेबस में होना चाहिए एक तो यह बदलाव है दूसरा है कि ऑनलाइन एजुकेशन इसनों होर बहुत बहुत प्रॉपर ढंग हर इंस्टीट्यूट को करना चाहिए भी किस तरह असं बच्चों को पढ़ाईए जे बच्चे साढ़े घर बैठे है चाहे साढ़े कुछ बच्चे कॉलेज बैठे है चाहे साढ़े बच्चे कितने होर बैठे है वो बच्चे सानू एजुकेशन लै सकन और वो बच्चे किस तरह एग्जाम दे सकन ये सारिया जड़िया सवाल है सारे इंस्टीट्यूट्स को सारे कर भी रहे हैं तो होर बैटर बिटमस तलाश कर रहे हैं सो यही बदलाव एजुकेशन सिस्टम है अगर एजुकेशन सिस्टम में इसनों सह गया कम हो गया तो बच्चे लिए कामयाब है अदरवाइज ये मुश्किल है सर कोई मैसेज सुनेहा साडे यूथ लिए मैं ये कहना भी तुसी जिहड़ी साडी यूथ है एक तो उन्होंने अपना रखना भी तुसी इस तो नहीं डरना भी इस तरह की कोई प्रॉब्लम आ गई है करोना वर्गे वायरस पहला भी आते रहे ने साडे कोले जिस तरह डिफरेंट डेंगू वर्ग आ जाता है फिर साडे कोले स्पाइन फ्लू है होर है असं उहदे नाल जीना सीख गए हैं असं इहदे नाल भी जीना सीख जाएंगे सो तुहाडे लई कोई मुश्किल वाली गल नहीं स्टूडेंट्स तुसीं अपने आप नूं तकड़े करना है अपने नूं एजुकेशन वास्ते तैयार करना है भी असीं एजुकेशन लैनी है जिस तरह मर्जी लैनी है असीं लवांगे और असीं सारे ही रूल्स फॉलो करांगे असीं सेफ्टी प्रिकॉशन जो हैगी है जिस तरह असीं देखते हैं कई जगह पर भीड़ इकट्ठी कर लैंदे हैं ये चीज़ों असीं परहेज करना असीं कोशिश करनी जो कोई असीं नहीं होवांगे अगर असीं करांगे तां ही असीं इस कामयाब हो सकांगे असीं करोना नूं जीत सकांगे अज असी साडा अंकड़ा 2 लाख तो पार हो गया जे असी लॉकडाउन किया सफल किया तो असं इतों तक पहुंचे हैं तो यह बहुत जरूरी है बच्चों को चाहिए है कि अपने एजुकेशन के नाल नाल हैल्थ हैल्थ और एजुकेशन के नाल एक ऐसा तालमेल जरूरी है जिदे नाल बच्चे अगे सर्वाइव कर सकते हैं बाकी जे तुहाडे च तुम वक्त के सूरज हो खुद को पहचानो जलोगे तुम तो सितारों में रोशनी होगी तुहाडे ते ही है यूथ है साडी अजक 65% आबादी जी 35 साल तो घट है अजकल देखो समा आ गया कि असी फॉरन जे अगर लैन लगते हैं हूँ लोग सोचते इतने जॉब ली तुम हम अपने आप रोजगार पैदा करने हैं जिस तरह कहने आत्मनिर्भरता प्रधानमंत्री ने कहा आत्मनिर्भरता होनी चाहिए है हूँ तुम्हें देखना है भी अगर लोकल है तो असी वोकल बनना है असी लोकल प्रोडक्ट वास्ते असी काम करिए भी पॉलीटेक्निक आओ ज ITI आओ डिप्लोमा करके तुम देखो असी अपना रोजगार पैदा करिए असी जॉब गिवर बनीए जॉब सीकर ना बनीए ये बहुत अज की लोड़ है ए सिस्टम के नवे नवे प्रोडक्ट आ रहे हैं तुम देखो लोग जोड़े कोई अल्कोहल बनाते उन्होंने सैनिटाइज शुरू कर दते कई ने मास्क बनाने शुरू कर दते कई ने मास्क में बड़े बदलाव लिया बड़े बड़े स्टाइलिश मास्क आ गए हैं सो इस तरह एक नवी एक्सपलोरिंग पॉसीबिलिटी है अजकल विद्यार्थियों वास्ते बहुत हूँ समा आ गया तो आकाश खुल गया
ਇਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਲਈਏ ਜਿਹੜੇ ਮਹਾਮਾਰੀ ਹੈ ਇਸ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਵਾਸਤੇ ਬੈਟਰਮੈਂਟ ਵਾਸਤੇ ਲਓਗੇ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਸਮਾਜ ਨੂੰ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਪੂਰੀ ਕਰਕੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖੋ ਆਨਲਾਈਨ ਬੜੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਹੁਣ ਆਨਲਾਈਨ ਡਿਲੀਵਰੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਆਨਲਾਈਨ ਸਪਲਾਈਜ਼ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਆਨਲਾਈਨ ਨਵੇਂ ਨਵੇਂ ਬਿਜ਼ਨਸ ਆ ਰਹੇ ਆ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਸੋ ਇਹ ਡਿਜੀਟਲ ਇੰਡੀਆ ਰੀਅਲ ਰੂਪ 'ਚ ਹੁਣ ਸਮਾਂ ਆ ਗਿਆ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰੀਏ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਕੰਮ ਕਰਨ ਆਨਲਾਈਨ ਇਕੱਲੀ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਵਿੱਚ ਆਨਲਾਈਨ ਆਪਾਂ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਸਟਾਰਟ ਕਰੀਏ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਕੰਪਿਊਟਰ ਸਾਡੀਆਂ ਜੇਬਾਂ 'ਚ ਪਏ ਆ ਉਸ ਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਮਝੀਏ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਮਝੀਏ ਡਿਟੇਲ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕੀਏ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਜਿੱਤ ਹੋਏਗੀ ਸਾਡਾ ਦੇਸ਼ ਜਿੱਤੇਗਾ ਅਸੀਂ ਕਰੋਨਾ ਉੱਤੇ ਜਿੱਤ ਪਾ ਲਵਾਂਗੇ ਸਰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨ ਲਈ ਸੋ ਸਨ ਇਹ ਸਨ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਡਾਕਟਰ ਜਗਰੂਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਅਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਬਦਲਾਵ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਅਤੇ ਹੋਣਾ ਵੀ ਚਾਹੀਦਾ ਵਾ ਆਈ ਹੋਪ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਘਰ ਬੈਠੇ ਬੱਚੇ ਆ ਆਨਲਾਈਨ ਸਟੱਡੀ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਇੰਜੋਇਮੈਂਟ ਵੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋਣੇ ਧੰਨਵਾਦ